भाई माल दिखाई बालकनी में, दिखाई माल। ये देखो माल। अरे कहाँ गया, बालकनी गया हो गया। हाय हाय, तेरी बहन तेरी। देख भाई ये है माल। अभी ध्यान से देख, तेरी दिखाई दे रहा है। देख माल भाई, माल ही माल है, गरीब माँ की चलो। अरे भाई चो, तू कुछ और मत सोच लेना रे। तो गर्मी आ गई है, हम एसी टेक्नीशियन है, हम एसी को बता, एसी के बारे में बात कर रहे हैं भाई चो। कुछ और माल मत समझ लेना साला, वो टाइम ही ख़त्म हो गया हमारा, गर्मी आ गया।